गहलोत सरकार में कैबिनेट मिनिस्टर महेंद्रजीत सिंह मालविया के बेटे और पूर्व की भाजपा सरकार में राज्य मंत्री रहे धन सिंह रावत की बेटी के रिसेप्शन में जश्न में जमकर फायरिंग की गई। बांसवाड़ा में सोमवार को शादी का रिसेप्शन था। बड़ी संख्या में मेहमानों को आमंत्रित किया गया था। समारोह में जमकर फायर किए गए और उस समय मंत्री मालवीय भी मौजूद थे। इस शादी समारोह के जश्न में बंदूक से गोलियां दागने के वीडियो भी सामने आए हैं। इनमें दिखाई दे रहा है कि मेहमानों के साथ घर वाले भी गैर नृत्य कर रहे हैं। इस नृत्य के दौरान कुछ लोगों के हाथ में बंदूकें हैं। इस बीच रुककर दो लोगों ने तीन बंदूकों से एक साथ फायर किया। लोगों ने तालियां बजाकर जश्न मनाया। इस विवाह समारोह धन सिंह रावत के हाउसिंग बोर्ड स्थित निवास पर बनाए गए पांडाल में आयोजित किया गया था, जिसमें सैकड़ों लोग शामिल हुए। मंत्री मालविया के बेटे चंद्रवीर सिंह मालविया कॉलेज के डायरेक्टर हैं। उनके पिता मालविया पिछले दिनों मंत्रिमंडल विस्तार के दौरान ही कैबिनेट मंत्री बनाए गए हैं। पिछली गहलोत सरकार में भी वे मंत्री थे। शादी के लिए लंबा चौड़ा पांडाल बनाया गया था। इसके कारण पुलिस ने आसपास के ट्रैफिक को डाइवर्ट भी कर दिया था। अव्वल राजस्थान रोडवेज बसों को भी घुमाकर लंबे रास्ते से निकाला गया। रोडवेज की बसों को करीब 15 किलोमीटर लंबा रास्ता तय करना पड़ा। इससे यात्री परेशान होते रहे। कांग्रेस के महेंद्रजीत सिंह मालविया और कांग्रेस के धन सिंह रावत आपस में अब समधी बन गए हैं। दोनों के समधी बनने की सभी जगह चर्चा है। मालविया कांग्रेस सरकार में मंत्री हैं और रावत पूर्व में भाजपा सरकार में राज्य मंत्री रहे हैं। दोनों एक दूसरे के खिलाफ राजनीतिक बयानबाजी भी कर चुके हैं। बाद में पार्टी ने चुनाव के दौरान उन्हें निलंबित कर दिया था, लेकिन अब फिर से भाजपा में शामिल हो गए हैं। दोनों ही दलों के दिग्गजों के समधी बनने और उनके बेटे और बेटी के विवाह समारोह में फायरिंग का मामले पर दोनों दलों में चुप्पी है। आर्म्स एक्ट में संशोधन के बाद केंद्र सरकार ने शादी या अन्य समारोह में किसी भी प्रकार के हथियारों से फायरिंग को बैन कर दिया था। बहुत से लाइसेंसधारी शादियों में जश्न के लिए हवा में फायर करते हैं। कुछ सालों में ऐसे करने से कई लोगों की अनायास ही मौत हो चुकी है। इसके बाद ये संशोधन किया गया था। ब्यूरो रिपोर्ट, DPK न्यूज, जयपुर।